ये है कंडाली बिच्छू घास, या इंग्लिश में से बोलते हैं नेटल प्लांट। इसके साथ साथ ही एक पौधा ये भी उगा हुआ है, इससे वैसे तो हम जंगली पालक बोलते हैं या इसे इंग्लिश में डॉग प्लांट बोलते हैं। इसकी अडॉप्टेशन ये है कि ये दोनों के दोनों एक साथ ही उग जाते हैं। जहाँ इसका नेचर एसिडिक है वहीं इसका नेचर बेसिक होता है, इसलिए इसके साथ अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। अगर कभी भी कंडाली लगे तो आपको उसके आसपास ये पालक जैसे जो भी ये पत्ते दिखाई दे, इनको आप ऐसे तोड़ के रगड़ के जिस जगह कंडाली लगे वहाँ लगा देंगे तो आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा, क्योंकि इसकी जो तासीर है वो बेसिक है या जिसे हम क्षारीय बोलते हैं, और ये एसिडिक है, अम्लीय है। इसीलिए दोनों एक साथ उग जाते हैं आसानी से, क्योंकि दोनों एक दूसरे को न्यूट्रल कर देते हैं। थैंक यू।